daughter, wife, sister. She is a person. She is action, emotion, devotion. She has beauty, power. She gives you respect, love, gratitude. She will nurture you, fight for you. But remember, she deserves nothing less from you. I, Dr. Anubhuti Sharma, Faculty of Commerce and Management Department and Convener of SS at Sikka College, Indore, extend a warm welcome to our guest speaker, Mrs. Sonali Abhijit Garde Ma'am. Please, Inspector Unnikha Thare Ma'am, all the fraternity and students. My heartiest greetings on International Women's Day assembled here. International Women's Day is an international day celebrated on 8th March every year. Today, celebrating the social, economic, cultural, and political achievements of women. Accelerating gender parity and awareness about women's rights. This day, we have a unique theme. 2021 is Choose to Challenge. A challenge to alert world, and from challenges comes change. So let's all choose to challenge just throughout the world on this day. And to be part of this moment, Sikka College Indore, under NSS and Women and Child Welfare Committee, has organized this webinar to celebrate women's achievements, to raise awareness against bias, and to take action for equality. Is being Mrs. who is a counselor, healer, is of Goddess Saraswati, and for this I would like to call upon our BCom plain second year student Miss Shreya Narad to sing a prayer song. जय जय सरस्वती, जय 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 माँ सरस्वती, ज्ञान प्रदान करो हरो दुर्मति, ज्ञान प्रदान करो हरो दुर्मति, जय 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 माँ सरस्वती, जय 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 माँ सरस्वती, हंस वाहिनी विद्यादायिनी, हंस वाहिनी विद्यादायिनी, जगत पाहिनी वेद कलामय, जगत पालिनी वेद कलामय, नित्य कृपा करो सरस्वती, नित्य कृपा करो सरस्वती, सरस्वती देवी सरस्वती, सरस्वती देवी सरस्वती, जय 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 माँ सरस्वती, जय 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 माँ सरस्वती। थैंक यू सो मच श्रेया फॉर दिस लवली प्रेयर सॉन्ग। मे आई रिक्वेस्ट आर रिस्पेक्टेड प्रिंसिपल डॉक्टर उमेखा तारे मैम टू वेलकम एंड इंट्रोड्यूस आवर गेस्ट स्पीकर। A very pleasant morning. Thank you, Anubhuti. A pleasant morning to one and all.
I'm very happy to introduce the versatile persona who excels in the blend of diversified and outstanding achievements. She's none other than our guest speaker of the day, Sonali Gadre, ma'am. Mrs. Sonali Abhijit Gadre, she is a perfect combination of academics, sports, and spiritual fields. Madam holds degrees of MCOM and LLB and is a national player of cricket. Presently, she is cricket developing committee of MPCA and she had been selected for under 19 women's cricket team of MPCA. Rest of India, Air India, Central Zone. President of Madhya Pradesh. Happy to share that you have the membership of Indian Cricketers Association, and her glorified resume covers a different and unique angle of his talent as she is the Racky Grandmaster since last 22 years. She masters and excels in dowsing, numerology, palmistry, Vastu Shastra, Ramal astrology, tarot card reading, Hastamudra Shastra, Shiva Swarodaya, Sujog therapy, Ahar Shastra, naturopathy, flower remedies. She is a renowned meditation trainer, acupressure and acupuncture trainer, Omkar Sadhana and therapeutic yoga trainer, psychotherapist and clinical hypnotherapist. She is also a genuine guide for neuro-linguistic programming and pranic healing treatment. Madam's counseling and healing sessions have brought back life to many. We are indeed grateful to you, Sonali, ma'am, for taking today's webinar. On behalf of Sikka family, I welcome you all to this webinar, and I hope it will be fruitful for every listener. Thank you. Thank you so much, ma'am. Now I would like to request our honorable speaker, Sonali ma'am, to enlighten us with your knowledge, experience, and words. Now session is all yours, ma'am. Thank you so much. आए हुए सभी शिव और शक्तियों को मेरा बहुत बहुत नमस्कार और सभी का स्वागत है। आप लोगों के मन में विचार आएगा कि ये शिव और शक्ति क्या है। आज इंटरनेशनल वुमेन्स डे के दिन हम लोग एकत्रित हुए हैं और विषय है हमारा स्त्री आरोग्य। तो फिर ये शिव और शक्ति क्या है? शक्ति स्वरूपा जो हर एक स्त्री है, जिसे शक्ति के रूप में जहां से सृजन हुआ है, इस सृष्टि की निर्मिति हुई है, वही शक्ति। तो जो भी स्त्रियां, जो भी महिलाएं, जो भी बच्चियां इस वेबिनार में जुड़ी हैं, उन सभी शक्ति स्वरूपाओं को मेरा प्रणाम। और जो भी पुरुष वर्ग या मेल या लड़के इस वेबिनार में जुड़े हैं, उन सभी शिव को भी मेरा प्रणाम, क्योंकि शिव और शक्ति ये एक दूसरे के बिना अधूरे हैं। आप लोगों ने अभी वुमेन्स डे है, 1 से 8 मार्च तक हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं। आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे मॉल्स में, मेडिकल हॉस्पिटल्स में कि वुमेन्स डे है तो डिस्काउंट रेट पे टेस्ट चल रहे हैं, डिस्काउंटेड रेट पे आप ड्रेसेस परचेस कर सकते हैं, ये सब चल रहा है। लेकिन मुझे बताइए कि महिला दिन क्या केवल एक दिन में सीमित हो सकता है या एक हफ्ते में सीमित हो सकता है? बिल्कुल भी नहीं। यह उन लोगों के लिए ठीक है कि जहां एक दिन सम्मान हो दे दिया जाए, एक दिन मदर्स डे मना लिया जाए, एक दिन फादर्स डे मना लिया जाए, लेकिन हम उस भूमि पे रहते हैं या हमारा जन्म उस भारत भूमि में हुआ है
जहां पर स्त्री को एक देवी के रूप में पूजा जाता है जो परिपूर्ण है, जो शक्ति है। और स्त्री बोला या स्त्री के बारे में विचार किया, स्त्री के बारे में सोचा, तो हमारे सामने श्रृंगार आता है। और आज का विषय है स्त्री आरोग्य। तो किस तरह से स्त्री के साथ जो श्रृंगार है, वह श्रृंगार स्त्री के आरोग्य को मेंटेन रखता है, वह आज हम चर्चा करेंगे या उसके बारे में हम सोचेंगे। सबसे पहले हम लोगों ने देखा है कि हमारे जितने भी देवी देवता हैं, उनकी तस्वीरें या उनकी जो भी मूर्तियां हैं, आपने देखा होगा बिना श्रृंगार के, बिना गहनों के है ही नहीं। तो उनका क्या सिग्निफिकेंस है कि क्यों हम लोगों के देवी देवता बिना श्रृंगार, बिना आभूषणों के नहीं है? और हमारे यहाँ पे भी जो रिचुअल्स होते हैं, शादियां होती हैं या जो भी पूजा वगैरह होती है, उसमें हमें कोई ना कोई दागिने, मतलब आभूषण हम लोग परिधान करते हैं। लेकिन क्या आज तक हमने सोचा है कि उन आभूषणों से हर स्त्री का आरोग्य, हर स्त्री का फिटनेस मेंटेन रहता है? तो वो कैसे रहता है, ये आज हम जानेंगे। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे हमारे माथे पर लगाए हुए तिलक के। हम लोग सभी आजकल फैशन के तौर पे बिंदी लगाते हैं, स्टिकर वाली बिंदी लगाते हैं। क्यों हमारे यहाँ बिंदी को इतना महत्व दिया गया है? अगर आप देखेंगे कि हमारा जो बॉडी सिस्टम है वो हार्मोन्स और नर्वस सिस्टम, इसी से चलता है, इसी से कंट्रोल रहता है। अगर इन सिस्टम्स में कोई भी प्रॉब्लम या इम्बैलेंस आए तो हमारा शरीर बीमार पड़ने लगता है। तो हमारे पूर्वजों ने स्त्रियों का आरोग्य केवल वो जो आभूषण परिधान करेंगी उसी से मेंटेन हो सकता है, इसकी पूरी तरह से हमें तैयारी की थी, पूरी तरह से हमें सुरक्षित रखने की उन्होंने एक ये कह विधा थी कि अगर आप आभूषण पहनेंगे तो आपको फिटनेस अपने आप मिलेगा। लेकिन कुछ समय के बाद आप ये बोलिए हम पढ़ लिख गए, हम मॉडर्न हो गए, और उस आभूषणों के परिधान के पीछे का जो साइंस है वो हमें पता ही नहीं पड़ा, इसलिए हम वो छोड़ते चले गए। और अब आप देखेंगे कि गायनिक प्रॉब्लम लड़कियों के लिए बहुत ज़्यादा बढ़ गए, PCOD, थायराइड, हार्मोनल इम्बैलेंस, इनफर्टिलिटी, अमेनोरिया, डिसमेनोरिया, ये बीमारियाँ जो पहले किसी एक महिलाओं को या लड़की को सुनाई देती थी, आज वो शायद हर चौथे घर में एक छोटी बच्ची को या एक हर दूसरी महिलाओं को ये प्रॉब्लम्स हैं। तो किस तरह से हमारे किए हुए श्रृंगार, हमारे किए हुए आभूषणों के परिधान से हम अपना फिटनेस रख पाएंगे? तो आपको ये तो पता ही होगा कि हमारा शरीर जो है वो एंडोक्राइन सिस्टम्स, मतलब हार्मोन्स से चलता है। और हमारे शरीर में 7 चक्र, मतलब 7 प्लेक्सेस है, जो हमारे योगियों ने, हमारे ऋषि मुनियों ने इतने सालों पहले ही हमें बता दिया था। हर एक उस प्लेक्सस पे, हर एक उस चक्र पे हमारी एक एक एंडोक्राइन ग्लैंड स्थापित है। सबसे पहले आप सिर पे देखेंगे, ये हमारा क्राउन चक्र है, तो क्राउन चक्र पे हमारे हाइपोथैलेमस थैलेमस ग्लैंड है। आप देखेंगे हमारा आज्ञा चक्र, यहाँ पे पिट्यूटरी पीनियल ग्लैंड है। आप गले पे आएंगे तो थायराइड पैराथायराइड ग्लैंड है। सीने पर आएंगे चेस्ट में, तो यहाँ पर हमारे हृदय चक्र पर थायमस ग्लैंड है, जिसे दाइमा बोला जाता है, जो 14 साल के बच्चों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य करती है। उसके बाद में हम नाभि के यहाँ पे हमारे मणिपुर चक्र पे आएंगे, तो मणिपुर चक्र कंट्रोल करता है हमारे पैनक्रियास को और हमारी एड्रिनल ग्लैंड को। उसके बाद में हम लोअर एब्स, मतलब नाभि से 6 उंगलियां नीचे, जहां पर हमारा सेक्रल चक्र, हारा चक्र, जिसे स्वाधिष्ठान चक्र भी कहा जाता है, वहां पर
स्थित है महिलाओं के ओवरीज, और उसके बाद में मूलाधार चक्र जो हमारे टेलबोन पर स्थित है वह कंट्रोल करता है पुरुषों के टेस्टिकल्स को, टेस्टोस्टेरोन को। सो हमारा जो शरीर है अगर हम इन चक्रों को बैलेंस कर ले तो हमारे हार्मोन्स बैलेंस रहेंगे, और अगर हार्मोन्स बैलेंस रहेंगे उनका सिक्रेशन बैलेंस रहेगा तो अपने आप हमें फिटनेस मिलने वाला है। अब हम इन आभूषणों से, हमारे पहने हुए गहनों से किस तरह से हमारी हेल्थ मेंटेन रहती है वो हम देखेंगे। तो हम आते हैं पुनः अपने बिंदी के ऊपर। आपने देखा होगा, सुना होगा, पुराने जमाने में वैक्स लिया जाता था, वो यहाँ पर लगाते थे और उसके ऊपर हल्दी से बना हुआ कुमकुम यहाँ पर गोल करके प्रेशर देके उसको लगाया जाता था। तो यहाँ पर हमारी क्या स्थित है, पिट्यूटरी और प्लीनियल ग्लैंड है जो कि मास्टर ग्लैंड कहलाती है, और यही मास्टर ग्लैंड हमारे शरीर में जो हार्मोन सीक्रेट होते हैं उसको बैलेंस करती है। तो अगर केवल एक कुमकुम आप रोज लगाना शुरू कर देंगे तो आपके पिट्यूटरी ग्लैंड की ताकत बढ़ेगी, वो स्टिमुलेट होगी और उसकी वजह से आपका संपूर्ण हार्मोनल सिस्टम बैलेंस रहेगा। अब कई लोग ये कहेंगे कि हम लोग कॉरपोरेट में काम करते हैं, हम लोग दिन में हमारे ड्रेस के साथ हम बिंदी है या कुमकुम है वो हम नहीं लगा सकते। आजकल बहुत सारे कॉन्वेंट स्कूल्स में बिंदी लगाना अलाउड नहीं है। कोई बात नहीं, आप दिन भर मत लगाइए, लेकिन रात को जब आप सोते हैं उस समय उस कुमकुम को पानी में भिगाइए और रात भर आपके पिट्यूटरी ग्लैंड पर वो कुमकुम लगा के रखिए। आप देखिएगा कोई भी प्रॉब्लम है अगर हार्मोन से रिलेटेड तो वो क्योर होने लगेगी धीरे धीरे, और अगर प्रॉब्लम नहीं है तो वो मेंटेन रहेगी। तो ये जो है मास्टर ग्लैंड को सबसे अच्छी तरह से स्टिमुलेट करने का और बैलेंस रखने का, उसकी ताकत को बढ़ाने का सबसे आसान तरीका है। लेकिन कुमकुम कौन सा होना चाहिए? केमिकल वाला नहीं, हल्दी से बना हुआ कुमकुम। आप किसी भी शॉप में जाएंगे तो उनसे बोलिएगा कि हल्दी से बना हुआ कुमकुम हमें चाहिए। आप देखेंगे जो हल्दी का बना हुआ होगा उसके हाथ धोने के बाद आपके हाथों में कलर नहीं छूटेगा, कलर रह नहीं जाएगा। जो केमिकल वाला रहता है उसकी वजह से आपके हाथ में कलर रहता है, और इसमें से हल्दी की सौंधी सौंधी खुशबू आपको मिलेगी। तो रोज कोशिश कीजिएगा, छोटी छोटी बच्चियों को भी घर में लगाइए। आप देखेंगे पहले के समय में लड़कियों के पीरियड्स जो है वो 14-15 साल के बाद आते थे। आजकल इतनी सारी बच्चियां हमारे पास ट्रीटमेंट के लिए लेके आई जा रही है जिनको 5th क्लास में, 10 साल की उम्र में, 11 साल की उम्र में उनके पीरियड स्टार्ट हो रहे हैं। तो ये क्या है, इतना ज्यादा हार्मोन्स का फ्लक्चुएशन जो लड़कियों के लिए और हमारी आने वाली पीढ़ियों के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। तो घर पे अगर छोटी बच्चियों को भी आपने ये कुमकुम लगाना शुरू किया तो आप देखेंगे उनकी भी ओवरऑल हेल्थ बहुत अच्छी होने लगेगी। उसके बाद हम आते हैं कि गले में चोकर पहना जाता है, मंगलसूत्र पहने जाते हैं। तो मंगलसूत्र और वो चोकर और चेन जो भी आप पहनते हैं उसकी वजह से हमारे गले के एरिया में घर्षण होता है, और उसकी वजह से थायराइड, पैराथायराइड ग्लैंड्स जो है यहाँ पे जो हमारे गर्डल्स हैं वो गर्डल्स का एक्टिवेशन होता है और हमारा फिटनेस बढ़ता है। क्योंकि आजकल आप फिर देखेंगे कि हर दूसरी या तीसरी महिलाओं को आइदर हाइपर या हाइपोथायराइड है, और महिलाओं को समझ में ही नहीं आता है जब तक टेस्ट नहीं कराए जाए, रिपोर्ट्स ना आए। और आपको एक और बात मैं बताना चाहूंगी कि जो भी बीमारियां हैं हमारा शरीर हमें पहले ही बताना शुरू कर देता है, लेकिन क्लिनिकल टेस्ट में वो बीमारियां 3rd स्टेज से दिखना शुरू होती है। आपको सिम्टम्स नजर आएंगे, आपको प्रॉब्लम्स होंगी, आपको थकान लगेगी, हेयर फॉल होगा, आपको ग्रे हेयर होना शुरू हो जाएंगे, ड्राइनेस बढ़ेगा, पैरों में दर्द होगा, और आप टेस्ट कराएंगे तो टेस्ट तो सब नॉर्मल है,
तो हमें लगता है कि अरे टेस्ट नॉर्मल है तो हमें थायराइड अभी आया ही नहीं है या है ही नहीं, लेकिन उसे क्लिनिकल टेस्ट में, ब्लड टेस्ट में आने के लिए कम से कम उसका लेवल थर्ड स्टेज तक जाना चाहिए। तो अगर आप इन गर्डल्स के ऊपर आप रोज गहने या फिर आप मोतियों की माला या जो जप करते हैं उसकी माला आप कुछ नहीं 15-1 मिनट केवल गले में डालना शुरू कर देंगे तो आपके ये गर्डल्स का स्टिमुलेशन होना शुरू होगा और यहाँ से जो एनर्जी, जो मेरिडियंस जाती है, जो ऊर्जा का प्रवाह पथ ब्रेन की तरफ जाता है वो एक्टिवेट होगा, तो आपका स्ट्रेस लेवल, एंजाइटी वो भी धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाएगा। आपने पहले के जमाने में, आजकल हम लोग बाजूबंद केवल शादी में पहनते हैं, खुद की शादी में या किसी की शादी हो, तो बाजूबंद कहाँ पहना जाता है? हमारे आर्म्स में, ठीक है? वो आर्म्स में बाजूबंद पहनने की एक प्रॉपर जगह है, वो वहीं आना चाहिए। तो वहां से हमारे लंग्स को जाने वाली शायद कुछ नेटवर्क का इशू था। स्ट्रॉन्ग रहते हैं। ओके, देखेंगे कि कमर में कमर पट्टा पहना जाता है। अब आप बोलेंगे कि बाजूबंद तो हम रोज नहीं पहन सकते। अगर आप लोग देखते हैं कई लोग तावीज बांधते हैं, तो काले रंग का अगर आपने धागा लिया या कोई भी धागा अगर आपने अपने बाजुओं में बांधा, अगर वो भी नहीं कर पाए तो रोज रात को थोड़ा सा ऑयल लेके आपकी बाजुओं की अगर आपने इस तरह से मसाज किया तो भी वो मेरिडियंस जो है, वो जो ऊर्जा का प्रवाह है, वहां का जो प्रवाह पथ है वो फ्री हो जाएगा और उसकी वजह से आपका सर्कुलेशन अच्छा होगा और आपका फिटनेस बढ़ता चले जाएगा। अगर आपको यह करने का वक्त नहीं मिलता है तो काले रंग का धागा आप अपने दोनों बाजुओं में बांध सकते हैं। इसी के साथ हम आते हैं हमारे कमर पर, जो कमर पट्टा हम लोग लगाते हैं आजकल वो भी केवल शादियों में लगाया जाता है, लेकिन आप लोग देखेंगे कि साउथ इंडियन लोग जितने हैं वो आज भी रेगुलरली वो कमर में डाला हुआ, आइदर वो चांदी का हो सकता है, सोने का हो सकता है, इमिटेशन ज्वेलरी का भी हो सकता है। इम्पॉर्टेंट ये है कि वहां के उस जगह पर घर्षण होने की वजह से, स्टिमुलेशन होने की वजह से, जिन जिन जगहों पर ब्लॉकेजेस आने के पॉसिबिलिटीज हैं वहां वहां पर हम लोगों को आभूषण परिधान करने के लिए बताया गया, जिससे हमारा फिटनेस बना रहे। नाभि के ऊपर वह कमर पट्टा आता है। नाभि में अगर रोज रात को आपने उसे 3 ड्रॉप्स अगर आपने ऑयल डाला, कोई भी डाल सकते हैं, नारियल तेल डाल सकते हैं, बादाम का तेल डाल सकते हैं, ठंड का टाइम हो तो आप सरसों का मस्टर्ड ऑयल आप यूज कर सकते हो,
तिल का तेल आप यूज कर सकते हो, 2 से 3 ड्रॉप अपने बेली बटन में, अपने नाभि में डालना, और 2 से 3 इंच के बाजू के जगह पर आपने अगर उसको क्लॉकवाइज मसाज किया, ध्यान रखिएगा एंटी क्लॉकवाइज नहीं, क्लॉकवाइज ही करना है, क्योंकि आप जब एनाटॉमी देखेंगे या अपने शरीर को देखेंगे तो हमारी जो इंटेस्टाइन है, लार्ज इंटेस्टाइन, वो राइट से ऊपर ट्रांसवर्स और लेफ्ट में डिसेंडिंग जाती है और क्लॉकवाइज ही वह घूमती है। तो उसकी वजह से हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम, हमारी जठराग्नि प्रदीप्त होती है और हमें ओवरऑल फिट, नाभि का अनन्य महत्व है मनुष्य जाति में, क्योंकि सबसे पहले एक वुम में उस छोटे से बच्चे को जो चेतना मिलती है, जो आहार मिलता है, जो ताकत मिलती है, वो इसी अम्बिलिकल कॉर्ड से मिलती है, और यहीं से हमारे शरीर की 72,000 नस नाड़ियां निकली हुई हैं, और उन 72,000 नस नाड़ियों का बैलेंसिंग केवल हमारे नाभि में अगर हम थोड़े तेल की बूंदे डाल के और मसाज कर लें तो हमारा ओवरऑल फिटनेस बढ़ने लगता है। अलग अलग ऑयल का अलग अलग महत्व है। अगर स्किन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, पैरों की एड़ियां फट गई हैं, ड्राइनेस है, तो आप नारियल तेल को यूज कीजिए। आप चाहते हैं कि आपके होंठ कभी ना फटे तो आप उसके लिए मस्टर्ड ऑयल यूज कीजिए। आप चाहते हैं आपके स्किन पे ग्लो रहे तो आप बादाम का तेल यूज कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि आपके शरीर में कैल्शियम डेफिशिएंसी ना हो तो आप उसके लिए तिल का तेल यूज कर सकते हो, क्योंकि यहां से एब्जॉर्ब होने के बाद वो 2 से 3 बूंदे तेल भी आपके शरीर को ओवरऑल फिटनेस दे देती है। आप देखेंगे कि हम चूड़ियां पहनते हैं, पाजेब मतलब एंकलेट, आजकल हम वो फैशन के लिए पहनते हैं, आइदर एक काला धागा पहन लेते हैं और वो बहुत से लोग एक ही पैर में पहनते हैं, तो कोशिश कीजिएगा अगर वो भी पहनते हैं तो वो दोनों पैरों में पहने, क्योंकि सर्कुलेशन हमारा दोनों तरफ से प्रॉपर होना चाहिए। पहनते हैं तो जिस तरह से मैंने बाजूबंद का, अपने आर्म्स का मसाज करने के लिए बोला, उसी तरह से आप थोड़ा सा ऑयल लेके अपने एंकल्स पे मसाज कीजिएगा, उसी तरह से थोड़ा ऑयल लेके अपना रिस्ट का मसाज अगर आप इस तरह से 10 या 15 बार सुबह और शाम को आप करना शुरू कर देंगे तो आप देखेंगे आपका ओवरऑल फिटनेस बढ़ना शुरू हो जाएगा। क्या है रिस्ट पर या क्या है एंकल्स पर? तो हमारी जो मेरिडियंस हैं, जिनका फ्लो हमारे टोज से या फिंगर्स से या तो शुरू होता है या यहाँ पर एंड होता है, तो यहाँ का फोर्स जो है वो रिस्ट पे आके बढ़ता है और वो पूरे शरीर में प्रवाहित होता है। अगर यहाँ पे कहीं पे भी ब्लॉकेजेस आएंगे तो उस प्रवाह में, उस एनर्जी के फ्लो में कहीं ना कहीं रुकावट आने की वजह से उस एनर्जी का इम्बैलेंस होगा और हमें अलग अलग तरह की, जिस मेरिडियन में ब्लॉक आएगा उससे रिलेटेड बीमारियां हमें हो सकती है। तो अगर हम रिस्ट का मसाज करना शुरू कर दे, हमारे एंकल्स का मसाज शुरू कर दे, तो हमें बहुत अच्छे से फिटनेस मिलना शुरू हो जाएगा। बहुत छोटी छोटी चीजें हैं जिनके के साथ हम हमारा फिटनेस मेंटेन रख सकते हैं। और आज का जो विषय है, महिला दिन है, स्त्रियों का ही फिटनेस पे इतना ध्यान क्यों दिया गया? क्योंकि आप और हम जगत जननी हैं, हम ही से अगली पीढ़ी का निर्माण होने वाला है। अगर स्त्री सशक्त नहीं होगी तो हमारे आने वाली पीढ़ी सशक्त नहीं होगी, और अगर स्त्री सशक्त हो जाएगी तो हमारे आने वाला कल कितना सशक्त होगा, हमारा देश कितना सशक्त होगा। तो अपने फिटनेस के लिए इन छोटी छोटी बातों का आपको ध्यान रखना है। और क्या कर सकते हैं हम लोग? अंगूठियां पहनते हैं, तो आपको कुछ नहीं करना है, रोज थोड़ा सा वक्त मिलेगा तो हमारे हाथों का मसाज, सबसे पहले अपने उंगलियों के टिप का साइडवेज आप इस तरह से मसाज करेंगे, आगे पीछे इस तरह से मसाज करेंगे, ऐसे हमें हाथ के 10 उंगलियों का मसाज करना है, हाथों की,
और 10 उंगलियां पैरों की। आप ट्विस्टिंग कीजिए, आप उसे दबाइए। जिस भी उंगली में आपको दर्द मिलता है उसका स्टिमुलेशन थोड़े ज्यादा वक्त के लिए कीजिएगा। आप देखेंगे कि अगर घुटने में दर्द है, कमर में दर्द है, तो अलग अलग तरह के जो दर्द है, अलग अलग तरह की जो प्रॉब्लम्स हैं, वो केवल इन टिप्स को दबा के, टिप्स को ट्विस्ट करके आप ठीक हो जाएंगे। हाँ, अगर कोई मेजर एलिमेंट है, कुछ एक्सीडेंट ही हो गया, कुछ इन्फेक्शन ही हो गया, तो उसके लिए जरूर आप डॉक्टर के पास जाइए और लीजिए। लेकिन इन सब चीजों से हमारा मेंटेनेंस, अगर आप रोज के 10 मिनट निकालेंगे और 10 मिनट के साथ आपने इस तरह से मसाज कर लिया, तो आपको फिटनेस मिलने से कोई रोक नहीं सकता। कहाँ कहाँ मसाज करना है मैं एक बार फिर से रिपीट करती हूँ। थोड़ा सा ऑयल लेना है, अपने एंकल्स पे मसाज करना है दोनों, थोड़ा सा ऑयल लेना है या क्रीम ले लीजिए, नाइट क्रीम ले लीजिए, आपके रिस्ट में इस तरह से टुवर्ड्स थंब आप पकड़ेंगे और टुवर्ड्स थंब आपको मसाज करना है। आपके सभी फिंगर के टिप्स को मसाज देना है, ट्विस्टिंग करनी है, सभी फिंगर्स को आपको पूरी तरह से दबाना है, साइड से और आगे और पीछे से। तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपका फिटनेस बढ़ता चला जाएगा। आजकल हम लोग देखते हैं कि महिलाओं में कैल्शियम डेफिशिएंसी, D3 डेफिशिएंसी और B12 की डेफिशिएंसी ये बहुत ज्यादा आ रही है। पहले डॉक्टर्स कहते थे कि जो लोग नॉनवेज खाते हैं उन लोगों को ये डेफिशिएंसी नहीं होती, क्योंकि नॉनवेज से बहुत ज्यादा प्रमाण में B12 मिलता है। लेकिन आज आप देखेंगे कि जो रेगुलरली नॉनवेज खाते हैं, अंडा खाते हैं, उन लोगों को भी डेफिशिएंसी आ रही है। तो उसका क्या कारण है? उसका कारण यह है, कई बार इंजेक्शंस दिए जाते हैं D3 के, वो हफ्ते में एक बार सेशे दिया जाता है या टैबलेट दी जाती है, उसके भी इंजेक्शंस दिए जाते हैं। आप देखते हैं कि 6 महीने साल भर तक ठीक रहता है, फिर से टेस्ट कराई जाती है, फिर से वही कि बार बार ये डेफिशिएंसी महिलाओं में आती है, क्योंकि हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम प्रॉपर काम नहीं कर रहा है। आप वो पेट में दवाइयां ले तो रहे हैं, लेकिन वो एक्सक्रीट हो रहा है, उसका एब्जॉर्प्शन हो नहीं रहा है। है तो मस्क्यूलर दिया जाता है, तो थोड़े दिनों के लिए वह काम करता है और उसके बाद में फिर से वह डेफिशिएंसी वहीं के वहीं रहती है। तो आप नाभि में जब ऑयल डालेंगे तो उसकी वजह से आपका डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत अच्छे से काम करने लगेगा। मैं आपको बताना चाहती हूं, एक उठेगी ना, एक पॉइंट मैं आपको बताना चाहती हूं। वहां पर अगर आपने सिंपल स्केच पेन, जो बच्चे कलर करते हैं वो वाले स्केच पेन से, आप देखेंगे कि आपका यह हाथ है, ठीक है, आपके मिडिल फिंगर और रिंग फिंगर है। यहां से आप बराबर नीचे की तरफ चलेंगे तो जहां पे ये उठा हुआ भाग है, जहां पे आपकी उंगली रुक जाएगी, उस जगह पर आपको ग्रीन कलर रोज करना है। एक और टेस्ट करने का है कि यह परफेक्ट है कि नहीं, तो आपके रिंग फिंगर बराबर उस जगह पर लगेगी। किसी को आर्थराइटिस होगा, किसी को रूमेटाइड आर्थराइटिस होगा, जॉइंट पेन होगा, तो मे भी किसी की उंगली इस तरफ जा सकती है, किसी की उंगली इतनी ही फोल्ड होगी। तो सबसे अच्छा है आप मिडिल फिंगर और रिंग फिंगर के बीचों बीच रिस्ट की तरफ चलिए, जहां पे आपकी उंगली रुक जाएगी, एक उठावदार भाग आएगा, वहां पे आपको रोज ग्रीन कलर कर लेना है। तो आप देखेंगे आपका डाइजेस्टिव सिस्टम, गैस, एसिडिटी, ये सभी प्रॉब्लम्स आपकी धीरे धीरे नॉर्मलाइज होने लगेंगी। पहले ऐसे होता था कि जहां पे ह्यूमिड जो क्लाइमेट है वहीं पे इस तरह की प्रॉब्लम्स होती है, लेकिन आजकल आप ये भी देखेंगे कि मैक्सिमम लोगों को एसिडिटी, माइग्रेन, हेडेक ये होने लगा है, सर्वाइकल रीजन में प्रॉब्लम, क्योंकि उस सब का जो रूट है
वह है एसिडिटी। तो अगर केवल ये एक ग्रीन डॉट भी आप रोज लगाने लग जाएंगे तो भी आपका फिटनेस बढ़ते चला जाएगा। अब आते हैं अपन थायराइड के ऊपर, जो मैं बार बार बोल रही हूँ कि मैक्सिमम लोगों को आजकल हाइपो या हाइपर, छोटी छोटी बच्चियों को थायराइड आने लगा है। तो आप उसके लिए अब क्या कर सकते हैं? तो उसके लिए भी आपको स्केच पेन ही यूज करना है, ब्लैक कलर का स्केच पेन। आपको जैसे मैंने बोला कि पिट्यूटरी ग्लैंड जो है वो है और वही हमारे हार्मोन्स के सिक्रेशन को कंट्रोल करती है, बैलेंस करती है। तो हमारा जो ये हाथ है वो हमारे शरीर की रिप्लिका है। तो अगर आपने अपने थंब पर लेफ्ट या राइट, लेकिन कोशिश कीजिएगा लेफ्ट थंब पर अगर लगा के रखेंगे, राइट हैंड से हम काम करते हैं तो जल्दी जल्दी वो हाथ धुल जाता है। तो लेफ्ट थंब के ऊपर आप इस जगह पर एक ब्लैक डॉट लगाएंगे, इस जगह पर एक ब्लैक डॉट, और नीचे यहाँ पे इन दोनों उंगलियों के बीच में इन दो जगहों पर अगर आपने ये ब्लैक दो डॉट्स लगा लिए तो आप देखेंगे कि थायराइड की प्रॉब्लम अगर है, क्योंकि एक बार थायराइड की मेडिसिन स्टार्ट हो गई तो डॉक्टर्स बंद नहीं करने देते हैं। लेकिन अपने यहाँ कई पेशेंट्स ऐसे हैं जिनके डॉक्टर्स ने जब थायराइड जो है उसका नॉर्मल रेंज में 3T4 जो आ गया, उसके बाद डॉक्टर्स ने उनकी दवाइयाँ बंद की है। तो अगर नहीं है तो भी आप ये कर सकते हैं मेंटेनेंस के लिए, और अगर है तो भी आप मेडिसिन के साथ ये कीजिए। नॉर्मली जब आपकी टेस्टिंग होती है 3 महीने में 4 महीने में, जब भी आप ब्लड टेस्ट कराते हैं तब आप टेस्ट कराइए, आपका जो डोजेज है वो मिनिमम होते चले जाएंगे और शायद आपके डॉक्टर्स आपकी दवाइयां भी बंद कर देंगे। लेकिन कोई भी मेडिसिन आप अपने मन से बंद नहीं करेंगे, सिंस के डोसेज कम करने का, बढ़ाने का या बंद करने का अधिकार आपके जो डॉक्टर है उन्हीं का है। ये केवल मेंटेन करने के लिए मैं आपको बता रही हूँ। हफ्ते में एक बार, कम से कम एक बार, अगर आपने तिल, एक चम्मच तिल या तिल का लड्डू जो हम संक्रांति के समय देखिए हमारे यहाँ मिलता है, हम संक्रांति के समय भगवान को भोग चढ़ाते हैं, तो अगर हफ्ते में एक बार हमने तिल का लड्डू भी खाना अगर शुरू कर दिया तो कैल्शियम डिफिशियंसी नहीं आएगी। आप ड्रमस्टिक जो है, जिसको सुरजनी की फली या मराठी में शेवगा की शेंग बोला जाता है, वो अगर आपने हफ्ते में एक बार या दो बार यूज किया तो उससे भी आपको कैल्शियम डिफिशियंसी नहीं होगी। इमली के पत्ते, इमली के फूल अगर आपने हफ्ते में एक या दो बार खाना शुरू कर दिया तो उससे भी हमें कैल्शियम डिफिशियंसी नहीं होगी। विटामिन डी कम से कम 10 से 15 मिनट, अभी गर्मी बहुत बढ़ रही है तो केवल सुबह की जो धूप है 7-7:30 की, उस धूप में अगर आपने 15 मिनट वगैरह बैठना शुरू कर दिया तो विटामिन डी की डेफिशिएंसी भी आपको नहीं होगी, क्योंकि विटामिन डी कैल्शियम को एब्जॉर्ब करने के लिए विटामिन डी की जरूरत होती है। अगर विटामिन डी हमारे शरीर में प्रॉपर नहीं रहेगा तो आप कितना भी कैल्शियम ले लीजिए उसका एब्जॉर्प्शन नहीं होगा। तो थोड़ा सा तेल लगा लीजिए शरीर पे और 10 से 15 मिनट सुबह 7-7:30 की धूप में बैठ जाइए। अगर आपको लगता है रोज आपका बिजी शेड्यूल है, हमें टाइम पे घर छोड़ना है, ऑफिस जाना है, काम करना है, आपको रोज टाइम नहीं मिलता, तो संडे का एक दिन खुद के लिए कम से कम 15 मिनट धूप में बैठने के लिए निकालिए। अच्छे से ऑयलिंग कीजिए और आराम से 10 से 15 मिनट जितना पोर्शन आप खुला रख सकते हैं, चेहरे को खुला रखिए, घुटने तक पैरों को खुला रखिए, हाथों को अगर आप कंफर्टेबल है तो स्लीवलेस पहनिए, नहीं तो हाफ स्लीव्स में, जितना ज्यादा पोर्शन आप सनलाइट में रख सकेंगे उतना रखने की कोशिश कीजिए। तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे विटामिन डी भी आपको भरपूर प्रमाण में मिलने लगेगा और आपका ओवरऑल फिटनेस बढ़ते चला जाएगा। एक और आपने देखा होगा कि हम लोग भगवान को हमेशा फूल, अलग अलग खुशबुओं के फूल चढ़ाते हैं,
और जब नवरात्रि आता है तो देवियों को गजरा वेणी ये चढ़ाते हैं। बाकी सब जगह तो नहीं, लेकिन आप देखेंगे साउथ में और महाराष्ट्र में आए गजरा या फूल लगाती हैं। तो क्या कारण है? बाकी की जगहों पे केवल हम शादियों में गजरे लगाते हैं, लेकिन वह फूल, वह गजरा हम कितने फिट है यह हमें बताता है। आप गजरा लगाइए, अगर वो शाम तक उसके फूल ताजे रहे, उसकी खुशबू अच्छी रही, उसका रंग नहीं बदला, तो आपके शरीर में एक्सेस हीट नहीं है, यह वो फूल इंडिकेट करते हैं। खराब हो गया तो आपको अपने शरीर पर ध्यान देने की जरूरत है। आपके शरीर में एक्सेसिव हीट हो रही है, जिसकी वजह से आपके बीमार पड़ने के चांसेस बढ़ रहे हैं। तो इन छोटी छोटी चीजों का आप लोग ध्यान रखिए और अपने आप को स्वस्थ बना के रखिए, क्योंकि हे नारी, तू अबला नहीं, तू सबला है। अगर तू स्वस्थ रही तो सारा संसार स्वस्थ रहेगा, हमारी आत्मा स्वस्थ रहेगी। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपने वाणी को विराम देती हूँ। अगर आपके कोई प्रश्न है तो आप उसके लिए आमंत्रित हैं। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच मैम। ट्रूली जिस तरह से आपने कुमकुम का इम्पोर्टेंस, ऑर्नामेंट्स का इम्पोर्टेंस, ईटिंग हैबिट्स में थोड़ी सी चेंज करने का, कलर स्कीम का, फ्लावर थेरेपी का, द वे एंड इन सिंपल वे आपने जिस तरह से एक्सप्लेन किया है इज ट्रूली अनबिलीवेबल। थैंक यू सो मच मैम। एंड वी हैव रिसीव्ड फ्यू क्वेश्चंस फ्रॉम स्टूडेंट साइड, सो फॉर दिस आई रिक्वेस्ट प्रोफेसर प्रतिमा सारस्वत मैम टू आस्क क्वेश्चंस ऑन स्टूडेंट्स बिहाफ। थैंक यू सो मच अनुभूति मैम। जीवन की कला को अपने हाथों से साकार कर नारी ने सभ्यता और संस्कृति का रूप निखारा है। नारी का अस्तित्व ही सुंदर जीवन का आधार है। अ वेरी गुड मॉर्निंग एंड अ वेरी हैप्पी विमेंस डे टू ऑल ऑफ अस। फर्स्ट ऑफ ऑल मैम, आई प्रतिभा सारस्वत वुड लाइक टू कॉन्ग्रेचुलेट यू फॉर सच अ वंडरफुल एंड इन्फॉर्मेटिव सेशन मैम। हमारी भारतीय संस्कृति इतनी समृद्ध है कि हर समस्या का समाधान हमारे पास है, और ज़रूरत बस इस बात की है कि इस नॉलेज को हम जानें और इसको अपनाएं। सो आई एम वेरी थैंक यू फॉर मैम दैट यू हैव गिवन सच इंफॉर्मेशन एंड सच रेमेडीज दैट वी कैन यूज़। जैसे कि हमारे कल्चर में इतने सारे जो नॉलेज हमको मिली हुई है और इतनी सिंपल चीज़ें जिनको अपना के हम अपने स्वास्थ्य को अच्छा बना सकते हैं। सो थैंक यू सो मच मैम। और हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो हमारे साथ में जुड़े हुए हैं यूट्यूब के थ्रू, और उन्होंने कुछ क्वेश्चंस हमसे किए हैं मैम, और वो क्वेश्चन आई वुड लाइक टू आस्क दोज क्वेश्चंस ऑन देयर बिहाफ। सो मैम, मे आई बिगिन? यस बिल्कुल। ओके मैम, फर्स्ट क्वेश्चन अजीत सिंह ने पूछा है, जो कि बीकॉम थर्ड ईयर के स्टूडेंट है, और वो पूछ रहे हैं कि इट इज ऑब्जर्व कि एक स्त्री अपनी हर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी मुस्कुराते हुए पूरा करती है। पार्डन, मुझे क्वेश्चन समझ में नहीं आया, आवाज क्लियर नहीं है, प्लीज। ओके ओके मैम, मैं रिपीट करती हूँ, एम आई ऑडिबल? हाँ। मोस्टली इट इज ऑब्जर्व कि एक स्त्री अपनी हर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी मुस्कुराते हुए पूरा करती है, फैमिली मेंबर्स के लिए बहुत केयरिंग होती है, तो उतनी ही उदासीन होती है। आपका क्वेश्चन है कि महिलाएं सभी जिम्मेदारियों को पूरी तरह से संभालती हैं और उसके आगे भी उदासीन है, अपनी हेल्थ पर ध्यान नहीं देती वो। ओके, के लिए केयरफुल। बात ये बहुत कॉमन है, क्या होता है जैसे हम आप भी अगर ले लें तो आप देखेंगे कि अगर घर में कोई बीमार है
तो डॉक्टर अगर घर की महिलाओं को बोले कि इनको इस टाइम पे डोसेस देने हैं, दवाइयां देनी है, वो बहुत ध्यान से देती है, टाइम पे देती है, सब बहुत अच्छे से संभालती है। कहा जाता है कि आपको खुद का ध्यान रखना है तो हाँ ठीक है, सबके साथ मेरा भी हो जाएगा, तो उसके लिए अलग से कुछ नहीं, अवेयरनेस उन महिलाओं को ही लाना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम स्वस्थ रहेंगे तो हमारा परिवार स्वस्थ रहेगा और तो ही हमारा समाज स्वस्थ रह सकता है। तो यह अवेयरनेस, और आप एक और मैं इसके लिए एक एग्जांपल देना चाहूंगी, शायद आप लोगों को हंसी आएगी, लेकिन जब हम प्लेन में भी सफर करते हैं तो एयर होस्टेस बताती है कि जब ऑक्सीजन कम है तो आप ऑक्सीजन मास्क लगाइए, लेकिन वो पहले खुद लगाइए, बाद में दूसरों को लगाइए। तो जब आप पहले खुद स्वस्थ रहेंगे, पहले आप खुद फिट रहेंगे, तो आप दूसरे की मदद कर सकेंगे, क्योंकि हमें एक वृक्ष बनना है, एक बेनियन ट्री, एक बड़ का झाड़ बनना है। जब हम इतने स्ट्रांग रहेंगे तब हम किसी दूसरे को मदद कर सकते हैं। अगर हम किसी बेल की तरह रहेंगे तो हम दूसरे को सहारा नहीं दे सकते। तो ये आज के दिन अगर हम शपथ लेके, चलो महिला दिन है तो आज से ही हम पहले खुद स्वस्थ रहे, अपने आप हम दूसरों को स्वस्थ रखना शुरू कर देंगे। वेरी वेल सेड मैम, बहुत सही एडवाइस दी आपने। मैम दूसरा क्वेश्चन अंशु जानकी पूछ रही है, बीकॉम सेकेंड ईयर की स्टूडेंट है, और वो पूछ रही है कि विमेन एम्पावरमेंट में एक पुरुष का क्या योगदान हो सकता है, तब एक पुरुष की इसमें क्या भूमिका है? देखिए, पुरुष और महिला, आज महिला दिन है इसलिए महिलाओं के बारे में मैंने बोला ज्यादातर, लेकिन आप देखेंगे यही गहने, यही सब कुछ पुरुषों पे भी लागू होता है। ठीक, नंबर दो कि महिला और पुरुष ये अलग अलग नहीं है, ये एक ही भाग के दो हिस्से हैं। इसलिए मैंने शुरुआत में ही प्रणाम किया सामने बैठे हुए या जितने भी उपस्थित शिव और शक्ति को। शिव और शक्ति ये अलग हो ही नहीं सकते, क्योंकि आप भी देखेंगे कि हमारे क्रोमोसोम्स में एक मेल का है, एक फीमेल का है। माँ बाप के क्रोमोसोम्स मिले बिना एक निर्मिति हो ही नहीं सकती। तो जरूरी है कि दोनों का अंडरस्टैंडिंग, एक दूसरे को दोनों समझे। ये जिम्मेदारी केवल अकेले महिला की नहीं है, जितने भी पुरुष वर्ग अगर इस बात को सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, तो इस बात का ध्यान रखें कि जितनी आपकी जरूरत महिलाओं को है उतनी ही जरूरत महिला की पुरुषों को है। अगर इस पृथ्वी पे से स्त्री ना रहे तो यहाँ पे शक्ति ही नहीं रहेगी। आप देखेंगे कि पुरुषों को ईश्वर ने शारीरिक शक्ति दी है और महिलाओं को मानसिक ताकत दी है। अगर पुरुष के पीछे महिला की शक्ति ना हो, मानसिक ताकत की बात कर रही हूँ, तो पुरुष उतना सक्सेसफुल नहीं हो सकता, और स्त्री के पीछे अगर पुरुष खड़ा ना रहे तो स्त्री भी उतनी सक्सेसफुल नहीं हो सकती। दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। इसका भी मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल देके आपको बताती हूँ। आप देखेंगे, कई बार देखा होगा कि अगर किसी महिला की मृत्यु, मतलब हस्बैंड वाइफ है, घर में बच्चा छोटा है, किसी महिला की अगर मृत्यु हो जाती है तो हस्बैंड बच्चे को संभालने के लिए या घर के लोग उसकी दूसरी शादी करवा देते हैं, और वो करते भी है। इसमें कोई बुराई है? तो नहीं, बुराई नहीं है। मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ उस महिला के शक्ति की। लेकिन एक महिला, आप देखते हैं हमारे फौजियों की मौत हो जाती है, कितने लोगों की शहीद हो जाते हैं, और वो महिलाएं प्रेग्नेंट रहती हैं, बच्चों को जन्म देती है, अकेले वो जॉब भी करती है, घर भी संभालती है और बच्चों का भी पालन पोषण कितनी सुंदर तरीके से करती है। तो महिलाओं को ईश्वर ने मानसिक ताकत इतनी दी है और पुरुषों को शारीरिक दी है। तो महिला और पुरुष ये अलग अलग ना समझ के ये दोनों एक हैं, ये शिव और शक्ति का स्वरूप है। और आप देखिए, हम वो शक्ति हैं और हमारे जो पार्टनर है वो हमारे साथ शिव के रूप में है। अगर ये हम दोनों समझ जाएंगे तो हमारी जिंदगी बहुत सुंदर हो सकती है। थैंक यू सो मच फॉर दिस वंडरफुल आंसर। आई थिंक आज ये जरूरत समझने की जरूर है कि स्त्री और पुरुष दोनों ही समान है और कोई उसमें कोई इनइक्वालिटी है ही नहीं। दोनों बिल्कुल बराबर हैं और बराबरी से ही अपना परिवार आगे चलाते हैं, परिवार और समाज में अपना योगदान देते हैं। मैम एक आखिरी क्वेश्चन, प्रिया कुमावत जो कि बीकॉम फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट हैं,
वो पूछ रही है कि फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस का एक स्त्री के कॉन्फिडेंस को बूस्ट करने में क्या इम्पोर्टेंस है, किस तरीके से फाइनेंशियल डिसीजंस या इंडिपेंडेंस जो है उसमें उनका कॉन्फिडेंस किस तरह से बूस्ट करता है ये फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस। क्या हमारे यहाँ क्या है, पहले के ज़माने में एक व्यक्ति कमाता था और बाकी के सब लोग उपभोग करते थे, लेकिन धीरे धीरे समय बदलता गया, लड़कियों की पढ़ाई शुरू हुई, महिलाएं सुशिक्षित होने लगी और घर को चलाने में उनका भी हाथ लगने लगा। लेकिन कई आप देखेंगे कि जैसे ही महिलाओं के हाथ में अगर वो खुद कमाती हैं तो उससे उसका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है, क्योंकि वो अपनी मर्जी से खर्च कर सकती है। फिर से यहाँ यही आएगा कि वो अलग समझती है अपने आप को। अगर स्त्री और पुरुष दोनों हम एक हैं, हमारा परिवार एक है, हमारे घर में जो भी आ रहा है वह एक है, तो यह प्रश्न ही नहीं आएगा कि मैं पैसा कमा रही हूं तो मैं कॉन्फिडेंट हूं, मैं पैसा कमा रही हूं तो मैं कैसे भी खर्च कर सकती हूं। यहाँ पे फिर मैं बोलना चाहूंगी कि हर पुरुष को यह समझने की जरूरत है कि जब एक महिला अपना सब कुछ छोड़ के अपने घर में आती है तो उसको वो कंफर्ट जोन, उसको वो कॉन्फिडेंस वह दे सके हर तरह से, प्यार के रूप, फिजिकल, मेंटल, इमोशनल सपोर्ट के रूप में, फिनेंशियल सपोर्ट के रूप में। कि अगर कोई, क्योंकि कई बार ऐसे होता है कि हर महिला जॉब नहीं कर पाती, हर महिला बिजनेस नहीं कर पाती, उसके घर की जिम्मेदारियां इतनी होती है कि वह बाहर नहीं जा पाती, तो इसके लिए क्रांतिकारी चेंजेस लाने की जरूरत है और वो हम ही ला सकते हैं, क्योंकि हम बच्चों में संस्कार देते हैं, हम उनकी अपब्रिंगिंग कैसे करते हैं। वो जमाना अब गया कि महिलाएं केवल झाड़ू पोछा घर का काम करेंगी, बच्चों को केवल महिलाएं संभालेंगी, पुरुष केवल बाहर जाएंगे कमा के आएंगे। आज दोनों कमा रहे हैं, लेकिन मुझे बताइए कितने घरों में ऐसा होता है कि हस्बैंड भी कुकर लगा लेते हैं, कितने घरों में ऐसा होता है कि दोनों थक के आए हैं और पत्नी बैठी हुई है और हस्बैंड ने चाय बना के दे दी हो। आप एक बार करके तो देखिए, उस आनंद को आप उपभोगिए, उस आनंद की अनुभूति लीजिए कि दूसरों को मदद करके भी आप कितना खुश हो सकते हैं। आज ये समाज में हर लड़के को, हर पुरुष को ये समझने की जरूरत है। ऑफ कोर्स अगर महिला कमाती है तो उससे उसका कॉन्फिडेंस बढ़ता है, लेकिन जरूरी नहीं है कि केवल वो पैसे के ऊपर से ही बढ़ेगा। कई बार तो मैंने ऐसा भी देखा है कि महिलाएं जॉब कर रही हैं, जेंट्स को कुछ न कुछ कारण की वजह से काम नहीं कर पा रहे हैं, महिलाएं पूरा घर संभाल रही है लेकिन फिर भी नहीं कर रहा है। यहाँ पे खुद कमाने की बात ही नहीं है, यहाँ पे उस महिला के सम्मान की और वो कॉन्फिडेंस उस हस्बैंड को या लाइफ पार्टनर को या पुरुष को देने की जरूरत है। तो अगर ये हम समझा पाए, हम हमारे बच्चों में ये संस्कार दे पाए, तो शायद हम आने वाला कल बहुत अच्छा देख पाएंगे। थैंक यू मैम फॉर दिस आंसर। बच्चों में संस्कार आपने बिल्कुल सही कहा, बहुत ज़रूरी है, और जितना हम उनको पहले से बच्चों को अपने संस्कार देंगे तो मुझे लगता नहीं कि विमेन इनइक्वालिटी जैसी कोई बात है, जेंडर इनइक्वालिटी जैसी कोई बात आगे हो भी सकती है। तो थैंक यू सो मच मैम, आपने बहुत ही सरलता से स्टूडेंट्स के क्वेश्चन के आंसर दिए हैं, आई एम सो थैंकफुल। नाउ आई हैंड ओवर टू डॉक्टर ज़ैनब मलिक मैम टू एक्सटेंड वोट ऑफ थैंक्स मैम। Thank you, Pratibha ma'am. Good afternoon, everyone. I am Dr. Zainab Malik, coordinating in charge of Commerce and Management. I am here to present vote of thanks for today's webinar. I thank Mrs. Sonali Kadri ma'am for enlightening us with her knowledge. Ma'am, you have made us aware of our own culture. Very important information about women's health and how we can improve it by following simple and traditional things that are available in our homes easily. Now, want to thank our very own principal, Dr. Sunekha Tare ma'am, for being so thoughtful about women's health and gave permission to organize such an informative webinar. I also like to thank our students for
for being so passionate and disciplined during webinar. Thank you, everyone. Thank you, ma'am.